छान के थोड़ा रख देती हूँ। रोटी अच्छी बनेगी। रोटी आटा अच्छे से गूंदने से रोटी फुल्की फुल्की बनती है। कई लोग तुरंत आटा छानते हैं, रोटी बना देते हैं, रोटी अच्छी नहीं बनती। आटा छान के थोड़ा रख दिया जाता है ताकि ये फूलने लगे। तो ये रोटी बनाने की तैयारी करें। तवा में तेल डालने से रोटी नहीं चिपकती। फटी फटी ठीक है दोस्तों, बाय बाय। खाना बनाने के बाद